यहाँ है हम लोग सैमसंग का वॉशिंग मशीन के लिए बहुत विचित्र चीज़ का इसमें सल्यूशन करने हम लोग आए हैं। कस्टमर का कहना है कि भैया कपड़ा है साफ़े नहीं हो रहा है और अजीब सा गंद आ रहा है। तो जब हम लोग इसका पॉलिसीटर को खोल के देखे तो देखिए यहाँ कितना गंदा है। एकदम ऐसा लग रहा है जैसे नाली टाइप का है। इसमें तो गंदा स्मेल आएगा ही। अब इसको हम लोग निकालने के बाद में साफ़ करने के लिए इसमें केमिकल का यूज करेंगे। इसका फ़िल्टर आपको दिखलाते हैं। ये फ़िल्टर कितना गंदा है। तो इसमें इसको हल्का सा पानी नहीं मार के हटाने के बाद इसमें ये केमिकल हम लोग डाल दिए। डाल करके इसको 15 मिनट तक छोड़ देंगे। 15 मिनट तक छोड़ने के बाद इसको हम दिखलाएंगे आप लोगों को कि कितना ज़बरदस्त साफ़ होता है। जब से ये वॉशिंग मशीन लिया तब से साफ़ नहीं हुआ है। तो देखिए केमिकल को हटा देने के बाद में कितना अच्छा हमारा जो है साफ़ हो गया है पॉलिसीटर। साफ़ होने के बाद में इसको हम लोग लगा दिए हैं। अगर आपको ये केमिकल के बारे में जानना है या मंगवाना है तो फिर हमें मैसेज करें।